बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हाय फ्रेंड्स, वेलकम विद अनदर वीडियो। तो आज हम रिव्यू करेंगे होंडा CB125F का 2022 मॉडल है और इट्स ब्यूटीफुल बाइक और सही है चलाने में माशाल्लाह से। मैंने मोर देन 1 मंथ यूज़ किया है। तो आइए आपसे उसकी कुछ स्पेसिफिकेशन और साउंड क्वालिटी टेस्ट करते हैं और बाकी चीज़ें आपसे शेयर करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब चैनल, पुश द बेल आइकन फॉर मोर वीडियोस। होंडा CB125F 2022 मॉडल, न्यू डिज़ाइन है और न्यू कलर कम्बिनेशन है। फ्रंट में एक खूबसूरत सी हेडलाइट दी गई है और इसके साथ स्मॉल विंड स्क्रीन भी दी गई है। ड्रेस लुकिंग एक्चुअली वेरी नाइस। मड गार्ड इसके शाइनी ब्लैक कलर में दिए गए हैं और ग्रैब रेल जो है इसकी ये ब्लैक कलर में है और एक बहुत ही सॉलिड मेटल में दी गई है जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी की लगती है। और ये लाइट भी काफ़ी खूबसूरत लगती है। इट्स लुकिंग नाइस। सेल्फ स्टार्ट बटन है इसमें एंड इट्स वर्किंग परफेक्टली और मुझे तो इससे कोई इशू नहीं हुआ। ये इसमें ऑयल रिजर्वायर दिया जाता है फ्रंट डिस्क के लिए। और अगर मीटर की बात करें तो लेफ़्ट साइड पर स्पीडोमीटर है जिसमें कि 160 किलोमीटर पर आवर तक स्पीड दी गई है और उसकी टॉप स्पीड 160 है। ट्रिप मीटर है साथ में और ओडोमीटर भी दिया गया है। फ्यूजल गेज है एंड दैट्स गुड थिंग। RPM मीटर है जो कि 10,000 RPM पर रेड लाइट शो करता है और की के साथ नीचे एक नाइस सा कवर भी दिया गया है। दैट्स लुकिंग नाइस। लेफ्ट हैंड साइड पर असेंबली की बात करें तो इसमें हाई बीम और लो बीम दिए गए हैं। पास का बटन दिया गया है और पास के बटन के साथ इंडिकेटर का बटन दिया गया है, राइट एंड लेफ्ट बोथ, और पुश करने से स्टॉप हो जाता है। साथ ही हॉर्न का बटन है, दैट्स वर्किंग परफेक्टली। काफ़ी लोग कंप्लेन करते हैं बटन स्टार्टअप बटन के बारे में, इट्स नॉट गुड बट विद मी इज़ वर्किंग फाइन। और अगर पेट्रोल टैंक की बात करें तो इसके ऊपर होंडा की बैजिंग है और साथ में 125 का एक स्टिकर दिया जाता है। इसमें 5 फॉरवर्ड गियर शिफ्ट इंजन दिया जाता है एंड दैट्स गुड। फ्यूल के लिए इधर ऑन ऑफ और रिजर्व का बटन दिया जाता है। इसकी सीट सॉफ्ट और कंफर्टेबल है और स्टाइलिश भी है। टेलीस्कोपिक शॉक्स हैं और स्प्रिंग का कलर रेड है एंड द बेस्ट थिंग इज़ कि इसमें 3-4 स्टेजेस की एडजस्टेबल भी अवेलेबल है। ये मुझे तो एक काफ़ी स्टाइलिश और डिसेंट और खूबसूरत बाइक लगता है। एग्जॉस्ट जो है वो मैट ब्लैक कलर में दिया गया है और जिसके ऊपर एक स्टील की पतरी है। दैट्स लुकिंग आल्सो ब्यूटीफुल। अलॉय व्हील के साथ सर्विस के ट्यूबलेस टायर हैं। ट्यूबलेस टायर होने की वजह से इट्स मोर कन्वीनियंट और उनके पंक्चर होने के चांसेस भी बहुत कम होते हैं ट्यूबलेस टायर्स के डिस्प्लेस के विद ट्यूब टायर्स के। डुअल पिस्टन कैलिपर की डिस्क ब्रेक है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है एंड इट्स वर्किंग परफेक्टली। फ्रंट में जो हेडलाइट्स हैं इनका नाइट में लाइट सही है, सूटेबल है, इट्स नॉट बैड। और इंडिकेटर भी इट्स ओके, इट्स गुड क्वालिटी। ओवरऑल बाइक की क्वालिटी और मैन्युफैक्चरिंग इट्स परफेक्ट और चलाने में भी इट्स वेरी कंफर्टेबल बाइक। वाइब्रेशन ज़्यादा नहीं है। बेसिकली इन 1 to 5 कैटेगरी इट्स ए कंफर्टेबल बाइक एंड यू फील गुड व्हेन यू ड्राइव इट। हाइट थोड़ी सी ज़्यादा है बाइक की तो दैट्स प्रॉब्लम।
हाँ जी, साउंड आपको चेक करवाई है। बाइक की साउंड भी, बाइक स्टाइलिश है, इट्स लुकिंग नाइस, कंफर्टेबल ड्राइव है, एंड ओवरऑल इट्स अ गुड बाइक। And as I drive CG Classic, also this CB, so I think this is better bike than CG. This is my opinion. Or build quality, things, driving, everything is mashallah perfect. Thanks for watching. Allah Hafiz.